एक मोटी सी सफेद बिल्ली आराम से सो रही थी। तभी एक चालाक सा चूहा धीरे से फ्रिज से चीज निकालता है। बिल्ली की आंख खुलती है और वो गुस्से में चूहे को पकड़ने दौड़ती है। चूहा जल्दी से एक रिमोट उठाता है और टीवी चालू करता है जिसमें लाल लेजर डॉट चलता है। बिल्ली उस डॉट को असली समझकर उसके पीछे पागलों की तरह दौड़ने लगती है और चूहा आराम से भाग जाता है। आखिर में चूहा मजे से चीज खा रहा होता है और बिल्ली टीवी से चिपकी होती है। तभी चूहा हंसते हुए बटन दबाता है, टीवी बंद हो जाता है और बिल्ली धड़ाम से जमीन पर गिरती है। टेक्स्ट आता है, अब आया मजा।